तो फ्रेंड्स, इस छोटे से वीडियो में मैं आप लोगों को आज नॉइज़ कैंसलेशन करने का सबसे बेस्ट तरीका बताने वाला हूँ। आप लोगों को अभी मेरे बैकग्राउंड में जो नॉइज़ मिल रहा है, अभी तुरंत ही वो नॉइज़ गायब होने वाला है। तो आप लोग अभी देख सकते हो, जो नॉइज़ इससे पहले मिल रहा था वो नॉइज़ गायब हो चुका है। और मैंने कैसे किया आप लोग भी आराम से कर सकते हो। और बैकग्राउंड में जो मेरे रूम का पंखा है अभी भी चल रहा है, मैं आप लोगों को दिखाता था। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पंखा जो अभी भी चल रहा है, लेकिन नॉइज़ जो है वो बिल्कुल गायब है। तो कैसे मैंने किया, सबसे पहले आप लोग को इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है। और वेबसाइट पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पे आपका जो फाइल है, जो MP3 फॉर्मेट आप रेडी कर लेंगे अपने वीडियो का, उसको इसमें अपलोड कर देना है। और अपलोड करने के कुछ देर बाद ऑटोमेटिकली ये जो AI वेबसाइट है, आपका जो ऑडियो है उसको डिनॉइस करके, यानी नॉइज़ को हटा के आपको प्रेजेंट कर देगा, या फिर नॉइज़ को हटा के आपके सामने ला देगा, जिसको आप आराम से डाउनलोड कर सकते हो और आपके वीडियो में एडिट करते टाइम ऐड कर सकते हो। तो इतना ही आसान था, जल्दी से जाके एक बार चेक करिएगा।